عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل زلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله
السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين اللہ تعالی دی حمد و ثنا حمدہ ثناواں کبریائی بڑائی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک دی ذات واسطے ہے اور بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء امام اعظم رہبر اعظم جگاں دے پیر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات قدس حضرات مختصر حمد و ثنا توبہ قرآن پاک دا جڑا مقام اس وقت تساں احباب دے سامنے تلاوت کیتا ہے ایدے اندر اللہ ذوالجلال والاکرام نے دو باتاں دا تذکرہ فرمایا فرمایا اگر کامیابی چاہندے ہو اگر کامرانی حاصل کرنا چاہندے ہو انہاں دوواں باتاں تے عمل کرنا تہاڈا کام ہے کامیابی دے ٹکٹ عطا کرنا عرش والے رب العالمین دا کام کیڑے کامیابی والے دو کام فرمایا کہ پہلے نمبر تے نماز نو پابندی نال ادا کر اور دوسرے نمبر تے فرمایا کہ وآت الزکات زکات نو بھی اللہ دی راہ دے اندر پابندی نال دے اور فرمایا ورکعوا مع الراکعین رکوع کرنا ہے رکوع کرن والیاں دے نال حضرات انسانیت جڑی ہے نا پوری دی پوری اللہ ذوالجلال والاکرام دے توکل تے قائم ہے توکل اللہ ہے اللہ پاک نے جڑے ساٹے ذمے کم لائے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ جڑے قرآن پاک دے اندر دو کم نے جڑا بندہ دنیا تے کرتا ہے اللہ پاک او دی خوراک بھی پاک کر دیندا ہے اور ایسے بندے دی دنیا اور آخرت بھی پاک کر دیندا ہے جڑا بندہ اے دو کام کرتا ہے پتہ لگا نماز دی پابندی کرنی نماز نو پابندی نال ادا کرنا اے دو باتاں قرآن پاک دا ترجمہ اور دو باتاں میں تساں احباب نو سمجھا کے اجازت چاہواں گا حضرات پہلی بات تے اے یاد کر لو کہ کسے بھی صورت اندر نماز نو چھڈنا بولو نماز نو چھڈنا نہیں اور دوسرے نمبر تے اگر اسی اپنی خوراکاں نو پاک کرنا چاہنے ہیں اگر اسی کاروبار دے اندر برکت چاہنے ہیں
ते फिर किसी भी हालत दे अंदर अल्लाह पाक दी राह दे अंदर माल खर्च करों तू डरना झकना नहीं। अल्लाह जुल जलाल दा कुरान इस बात दा ऐलान फरमा रहे है। गौर फरमाना जरा तवज्जो फरमाना। आमीना दे लाल अलैहि सलातु वस्सलाम ने ऐ बड़ी वासे बात नकल फरमाई। अल्लाह जुल जलाल दे कुरान ने नक्शा खिंचे है। आमीना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने पाक ते अल्लाह जुल जलाल ने कुरान नाजल फरमाया। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे नैया अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सबर वस्सलात इन्नल्लाहा अल्लाह जुल जलाल फरमा रहे ने लोगो अगर चाहते हो अल्लाह पाक तुहाडियां मददां फरमान अगर अल्लाह पाक की मदद हासिल करना चाहते हो ते रब की मदद दो बातां अंदर है। जिहड़ी आयत मैं तुहाडे सामने पढ़ी है अल्लाह पाक की मदद दो बातां अंदर है। ऐ कुरान पाक का दूजा पार है ते सूरत का नाम सूरह बकरा है। अल्लाह पाक फरमांदे ने ऐ ईमान वाले हो ईमान का दावा करने वालो अगर चाहते हो अल्लाह पाक तुहाडियां मददां फरमान ते रब की मदद दोवां कम्मां अंदर केड़े फरमाया अल्लाह की मदद तलब करो सबर करके और नमाज़ अदा करके अल्लाह जुल जलाल दियां मददां तलब कर लो इन अल्लाह मा साबिरीन। और किते अल्लाह पाक ने फरमाया दुनिया कायनात दे अंदर जिंदगी गुजारने वालो ऐ कैम करो नमाज़ां नमाज़ां दियां पाबंदियां करो अगर दुनिया आखरत दे अंदर भलाई चाहते हो अगर चाहना है अल्लाह पाक तेरे रिज़क अंदर बरकत पा दे फिर नमाज अदा करया कर अगर चाहना है अल्लाह पाक तेरी औलाद दे अंदर बरकत पा देन फिर नमाज अदा करया कर अगर चाहना है परेशानियां दूर हो जान फिर अदा करया कर अगर चाहता है रिज़क अंदर बरकत आ जाए फिर नमाज की पाबंदी करया कर फिर नमाज अदा करया कर। एक नहीं कई मुकाम थे अल्लाह सुल जलाल ने नमाज की अहमियत का तस्करा फरमाया है। नमाज नु अदा करन दा जिक्र ते तस्करा अल्लाह सुल जलाल दा कुरान ऐलान फरमा रहे है। फरमाया नमाज पढ़ोगे अल्लाह पाक अजर की अता करेगा और ना पढ़ोगे अल्लाह जुल जलाल सजावां कैसियां देंगे। अल्लाह पाक दा कुरान ऐलान फरमा रहे है। आमीना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने पाक ते अल्लाह सुल जलाल ने कुरान नाज़िल फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने सुने ऐलान करते हो दुनिया कायनात लोगों नूं दसते हो अल्लाह की दसीए अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सबरि वस्सलात इन्नल्लाह मा साबिरीन। कुरान दा दूसरा मुकाम अल्लाह फरमांदे ने वा अकीमुस्सलात वा अकीमुस्सलात वा आतुस्सकात वरकउ मार्राकीन। अल्लाह
اللہ پاک اعلان فرما رہے آئیے سر قرآن دا تیسرا مقام قرآن تے دہائیاں دے دے کے نمازی بنا رہے ہیں قرآن تے وازا لگا لگا کے سانو نماز دیا تلقینا کر دے پیا اللہ سل جلال اے پارا ٹھار اللہ سل جلال فرما سورہ مومنون کدی سپارا ٹھار کڈ کے سورہ مومنون کڈ کے اندیاں پہلیاں ایتاں پڑھی تے نالوں دا ترجمہ تفسیر پڑھی مسئلے حل ہو جان گے اللہ سل جلال دا قرآن کہہ رہے ہیں اے قرآن دا تیسرا مقام اللہ فرماندے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم اے سنو ذرا قرآن اللہ فرماندے نے قد افلح المؤمنون ذرا گج کے کہو سبحان اللہ اللہ ذوالجلال نے فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون واہ مولا میں تیرے قرآن تو صدقے جاواں دنیا دی کسے بھی طاقت دے اندر اتنا مزہ نہیں جنہ رب دا قرآن پڑھیے تے مزہ ہوندا ہے او بھیرو انہاں تے جہاز تے چڑھن دا وی مزہ نہیں ہوندا جنہ قرآن نو پڑھیے تے مزہ ہوندا ہے اللہ فرماندے نے والذین هم لفروجہم حافظون الا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين اللہ ذوالجلال دا قرآن تے دوہائیاں دے دے کے کہہ رہے ہیں اور کیتے اللہ پاک نے نمازیاں تے بے نمازیاں دا تذکرہ انج کیتا ہے اے سنیے ذرا قرآن اللہ ذوالجلال فرما رہے ہیں سنیو اعلان کر دیو ان للمتقین مفازا واہ قرآن میں تیری عصمت تو صدقے جاؤں ان للمتقین مفازا حدائک و آنابا سبحان اللہ اللہ ذوالجلال فرما رہے اللہ پاک فرماندے نے سنیو اعلان کر دیو ان للمتقین مفازا حدائک و آنابا وكوائب اطرابا وكأسا دهاكا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا
ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اللہ ذوالجلال دا قرآن دوہائیاں دے دے کے کہہ رہے ہیں چوتھا مقام قرآن دا. اللہ فرماندے نے بسم اللہ الرحمن رب نمازی سنو اے رب نے سزاواں کی رکھیاں. اللہ فرماندے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا اعمالهم. اللہ ذوالجلال فرما رہے ہیں لوگوں او دنیا کائنات اندر زندگی گزارنے والو ڈر جاؤ اس دن دے کولو جس دن زمین تے زلزلہ برپا کر دیتا جائے گا. اے دنیا ختم کر دیتی جائے گی اے دنیا دیا بلڈنگا تے دنیا داری سب مکا دیتی جائے گی. اتھے کام آنیاں تے ساڑیاں نمازاں اتھے کم آنے تے ساڑیاں نکیاں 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 اتھے کم آنیاں تے جیڑیاں سی اللہ پاک نال یاریاں لائیاں. اے چھڑ دے او دنیا دا لالج اے سج دے او دنیا دی سوچ او کدی اے وی پہ کے سوچے آئی باقی کتنی زندگی رہ گئی ہے. اور دنیا داری پیچھے کملے ہونے والے ہو کدی رب نال وی رجوع کیتا ہی کدی اللہ ذوالجلال نو وی کے آئی کدی دماغ چ وی سوچے کدی ذہن نال سوچیا ہی کوئی نہیں. اسیاں نے جناب اے جہان مٹھا تے اگلا کہن ڈٹھا نا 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 میرے ویر آخر دنیا چھڑ جانا او کدی اے وی پہ کے سوچے آئی باقی کتنی زندگی رہ گئی ہے. کل من علی فان والی گل سین تیرے تو لے گئی اے انج کوٹھی آئیار بنایا نے ایویں بلڈنگا خوب سجایا نے اے میں لتا یار جمایا نے جیویں دنیا تے سند لے لئیے. حضرات میں جڑی گزارش کرنا چاہنا اللہ پاک فرماندے نے اگر کامیابی چاہندے ہو پھر نمازاں نو پابندی نال پڑھنا شروع کر دے ہو. اے قرآن جدا ترجمہ تے قرآن تانوں سنایا ہے آؤ ذرا حدیث مصطفیٰ دی طرف لجانا چاہنا. آمینہ دلال جناب محمد
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबी बयान कर दे आका दी ज़बानों सुनया नबी पाक दे सहाबी आंदे ने लोगो इस हदीस ते रावी हजरत अली उल मुर्तजा रसी अल्लाह ताला अनहो हजरत अली बयान कर दे ने आमीन दे लाल ने फरमाया दिन कयामत दा होएगा जड़ा बंदा दुनिया ते नमाज दी पाबंदी नहीं करदा दुनिया ते नमाज अदा नहीं करदा दुनिया ते नमाज ते नेड़े नहीं जांदा फरमाया तिन कयामत होएगा अल्लाह पाक ऐसे बंदे नु फिरौन दा साथी बना देंगे अल्लाह पाक ऐसे बंदे नु उबई बिन खलब दा साथी बना देंगे अल्लाह पाक ऐसे बंदे नु हमाम दा साथी बना देंगे अल्लाह पाक शिदात दा साथी बना देंगे अब्दुल्ला बिन उबई दा साथी बना देंगे इन्ना जाना किथे वे अल्लाह जुल जलाल ने अपने कुरान दे अंदर नक्शा खिंचे है अल्लाह जुल जलाल दा कुरान ऐलान कर रहे है अल्लाह पाक ने आमीना दे जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने पाक ते कुरान नाज़िल करके फरमाया अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने सुनियो दुनिया कायनात दे लोकां नूं दस्से हो दुनिया दे लोकां नूं ऐलान कर दिता जाए ओ दुनिया कायनात दे लोको जेड़ा बंदा नमाज दी पाबंदी नहीं करदा अल्लाह पाक बुरे साथियां दा ऐसे बंदे नूं साथी बना देंगे अल्लाह जुल जलाल ऐसे बंदे नूं बुरे लोकां दे नाल शामिल फरमा देंगे अल्लाह जुल जलाल ऐसे बंदे नूं फिरौन दा साथ दे देंगे अल्लाह जुल जलाल ऐसे बंदे नूं अमान ते शिदात दा साथ दे देंगे अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने सुनियो ऐलान करदे हो दुनिया दे लोकां नूं दसदे हो ओ दुनिया कायनात दे अंदर जिंदगी गुजारने वालो दुनिया का नाते अंदर जिंदगी बसर करने वालो अगर कामयाबी चाहते हो अल्लाह जुल जलाल दे करीब हो जाओ फरमाया ऐसे लोकां नूं अल्लाह पाक दे ठिकाना की अल्लाह फरमांदे ने ओ इत्तत लिल मुत्ता ओ इत्तत लिल काफिरीन अल्लाह पाक ऐसे लोकां नूं गुनाहगारां दे अंदर शामिल करके ओ इत्तत लिल काफिरीन लोकां दे अंदर मार करके जहन्नम नु तोड़ देंगे हाय मेरे अल्लाह इस वास्ते खुदारा अगर कामयाबी चाहते हो अगर कामरानी चाहते हो तो फिर नमाज दे करीब आ जाओ फिर नमाज नु कायम करने वाले बन जाओ अल्लाह करे अल्लाह पाक सानू नमाजी बना दे आमीन कहो अल्लाह पाक सानू नमाज पढ़न दी तौफीक अता फरमाए ओ बे नमाज़ा फेड़े आवे मुंह वल काबे नू मोड़ बे नमाज़ा फेड़े आवे मुंह वल काबे नू मोड़ उथे तेरी नहीं लोड़ तेरे अमलां दी थोड़ बे नमाज़ा फेड़े आवे मुंह वल काबे नू मोड़ मोमन उठ सवेरे बांगा मिलन चुफेरे मोमन उठ सवेरे बांगा मिलन चुफेरे लाले मस्जिद विच डेरे तेनो कादिए थोड़ बे नमाज़ा पड़े आवे मुंह अल काबे नू मोड़ बे नमाज़ दा मरना जनाजा किसे नहीं पढ़ना बे नमाज दा मरना मेरे पैगंबर ने फरमाया आका फरमांदे ने बे नमाज फौत हो जाए उंदा जनाजा ही ना पढ़ाओ जनाजा ना पढ़ो ऐसे बंदे आज मस्जिदां दे अंदर नमाजी साथी
नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम दी हदीस है ना, इमाम सारे इनकार कर दें, मुत्तकी जमाती सारे इनकार कर दें, आज तो बाद जड़ा पिंड दे अंदर बेनमाज फौत हो गया सी उहदा जनाजा ही नहीं पढ़ना। मैं वेखांगा अगले दिन मस्जिदां सारियां फुल होण, मैं वेखांगा कड़ा नहीं नमाज पढ़दा, सारियां मस्जिदां फुल होण। फरमाया जड़ा कहो ऐलान करो, ओ पिंड वाले सुन लो, जेड़ा बंदा नमाज की पाबंदी ना करेगा, कोई मस्जिद का मौलवी, कोई पिंड का मौलवी उसका जनाजा नहीं पढ़ाएगा, कोई बंदा उसका जनाजा पढ़ेगा नहीं, खुदा की कसम अगले दिन ही मस्जिद पूर हो जाए, अगले दिन ही पूर हो जाए। एवं डोंग रचाया, ओए असी खुद पाकिस्तानी ही नहीं सिद्धे, बंदे नमाज ते लाई है ना ते ऐ बात ही काफी है। अल्लाह करे रब सानू नमाजी बना दे, अल्लाह पाक सानू नमाजी बना दे। बे नमाज दा मरना जनाजा किसे नहीं पढ़ना, फड़ के सामी विच धरना लिखिया, मंग दिए कोल बे नमाजा, भैड़िया वे मुवल काबे नू मोड़, रब्बा करम कमा दे अपनी रहमत दिखा दे, रब्बा करम कमा दे अपनी रहमत दिखा दे, पक्का नमाजी तू बना दे, वल मस्जिद नू टोर बे नमाजा, भैड़े आवे मुँह वल काबे नू मोड़, उथे तेरी नहीं लोड़ तेरे अमलां दी थोड़। हजरात मैं जड़ी गुजारिश करना चाहना, नमाजी बन जाओ अगर कामयाबी चाहते हो, अगर कामरानी चाहते हो। इत्थे मैनू याद आए शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह, याद है ना सारे नाम, ये तो बड़ी चंगी तरह याद है, ये ना तो बड़ी चंगी सना सानू याद, असा खीरा जू खाने दे नाम, ये ना सानू बड़ी चंगी तरह। ते हुण शेख अब्दुल कादर जिलानी पता की कह रहे ने, ए सुनो जरा ध्यान नाल, आमीना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अनहु दे कोलों रवायत करदे, हजरत हजरत अली बयान करदे, और अगे जनाब शेख अब्दुल कादर जिलानी दुनिया नू दस रहे ने लोगो, हजरत अली फरमा आमीना दे लाल दी ज़बानों सुने है। आमीना दे लाल ने फरमाया जेड़ा बंदा नमाज दी पाबंदी नहीं करदा, बहुत बड़ी सुनन वाली है, जेड़ा बंदा नमाज दी पाबंदी नहीं करदा ऐसा बंदा खिंजीर नालों भी बदतर, खिंजीर नाल भी बदया है। अज ऐले फतवे का बड़े ला जानते ने मौलवी जी, ओ इंसान अशरफुल मखलूकात, इंसान नु तुसी खंजीर ना मिला दिता, इंसान किवें खंजीर ना मिल गया, ते तेनू जिस रब ने इंसान बनाया तू ओदियां इबादतां ही नहीं करनियां, तेरे जमन दा की फायदा, ओदियां इबादतां ही नहीं करनियां। फरमाया ऐसा बंदा खिंजीर नालों भी बदतर है, क्यों मसाला दितियां, फरमाया खिंजीर जदो सुबह सुबह निकलदा अल्लाह पाक दे अगे दुआवां करदा है, अल्लाह मैनू किसे पे नमाजी दे मत्थे ना लावी, मैनू उहदे मत्थे लावी जड़ा नमाज दा पाबंद। जानवर भी आंदे ने नमाजी बन जाओ, नमाजी बन जाओ। और मेरे आका दी एक और बड़ी प्यारी हदीस, आका फरमांदे जेड़ा बंदा नमाज नहीं पढ़ता फजर की नमाज, जेड़ा बंदा नमाज फजर अदा नहीं करता, मेरे आका फरमांदे ने सुता ही रहिंदा नमाज पढ़ता ही नहीं। आका फरमांदे ने नमाज का वक्त गुजर जांदा, ते जदों नमाज का वेला गुजर जांदा है, जदों नमाज का टाइम लंघ जांदा, मेरे आका फरमांदे ने शैतान आके
ऐसे बंदे दे कान दे अंदर पेशाब करना शुरू कर देंदे, कन्ना दे अंदर पेशाब। आज जिन्ने भी चौधरी ने ना सारे आंदे ने जी साडी रूटीन है 9-10 बजे सुते उठना। इथे शेरे पंजाब मौलाना मंजूर अहमद साहब साथी कई जानते हैं, उन्होंने कहा मैनू एक चौधरी नाल काम पै गया ते मैं चौधरी साहब कोल गया। उन्हें कहा जी चौधरी साहब ने उठना 10 बजे ते मैं इंतजार किया। चौधरी साहब 10 बजे सुते उठ के आए ते मैं आस्ता जे क्या मैं क्या भी लै बई चौधरी लठा पा के ते चौधरी जनाब पाके शक बन के ते गड्डी दे उत्ते आ रहा शैतान कोलों मूत्र करवा। चौधरी नूं बड़ा गुस्सा लगा। ओए असी दुनिया दे उत्ते किसे नूं कहीए ना अर निक्की जी गल कर दीए ना छुट्टे ही पै जाना पलीत, बाकी ते छड़ दियो ना छुट्टे ही पलीत पै जाना, या किसे नूं कहीए ना ओ खलो जाए ओ तेरे उत्ते पेशाब करा। खुदा दी कसम मेरा नहीं ख्याल कि वह बंदा तुहानूं दुबारा पिंड रहन देवेगा या कोई नहीं, लेकिन जिन्हों आमी ना दा लाल कह रहे हजरात तो देखे ते फिर उजरी कोई नहीं। आका फरमांदे ने जेड़ा फजर दी नमाज नहीं पढ़दा शैतान आके ओदे कान दे अंदर पेशाब कर देंदा है। नहीं समझे हो नहीं समझे हो, आओ जरा एक और हदीस सुनाना चाहना वा। खुदा दी कसम मैं फेक गल्ला नहीं तुहानू मैं कर रहा, हे नबी पाक दीयां हदीसां सुना रहा। मेरे आका ने फरमाया जगां दे पीर फरमांदे ने फरमाया भाई मुसलमान मोमिन बंदा ते काफर बंदे ते दरमियान दे अंदर फर्क करने वाली चीज है ते कली नमाज ही है। नमाज तो पता लगता है बंदा मुसलमान ते नमाज तो पता लगता है काफरा दे नाल दा। अज मौलवी किसे नूं कहे हां ओ काफरा, आम बंदा किसे नूं कहे हां ओ काफरा, ईमानदारी नाल जवाब दिया जे सारे परे पचैतां वाले बंदे बैठे हो वो बंदा अगू हौला हथ वरतेगा। किसे एक बार क्या उन्हें को 3600 बारी कहना तू कौन हो मैनू काफर कहन आला। और लेकिन वीरे मैं सदके ते कुर्बान जावा जिन्हां दे घरां दे अंदर जिन्हां दीआं औरतां बेनमाज जिन्हां दे बच्चे बेनमाज जिन्हां दे जनाब सारा दा सारा खानदान ही बेनमाज बंदा खुद ही बेनमाज ओए उन्हां नूं काफरां दा घर ना कहीए ते किन्हां दा घर कहीए। लगाओ मेरे ते फतवा मौलवी जी तुसी काफर कही जांदे हो, ए नबी पाक दी हदीस सुना रहा वा। नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया बैनल आपती व बैनल कुफरी तर्क सला, नमाज छड़न वाला बंदा काफर दी मुशाबत दी। इस वास्ते खुदारा अपने घरां दे अंदर अपने बच्चियां नूं काफर करके ना पालिए बल्कि मुसलमान करके पा, उन्हां नूं नमाज दी तरकीब दवाईए, उन्हां नूं नमाजी बनाईए। अज मस्जिदां जनाब वेलियां ने ते जनाब चौक भरे ने दुकानां भरियां ने ते मस्जिदां वेलियां ने, अल्लाह दे घर वेले ने बंदियां दे घर सारे भरे। फिर असीं आणा जी महंगाई बड़ी हो गई, फिर असीं आणा जी हरकत बरकत ही नहीं रह गई। और जदों सिर ही नहीं उहदे सामणे सुटना ते साडे कारोबार दे अंदर बरकत कित्थों रह जाऊ। आमीना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और पीर शेख अब्दुल कादर जलानी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया, वो फरमांदे ने लोगो जेड़ा बंदा नमाज की पाबंदी नहीं करता, जेड़ा बंदा नमाज अदा नहीं करता, जेड़ा बंदा नमाज नहीं पढ़ता, ऐसे बंदे ते 15 अजाब ने जेड़े अल्लाह पाक की तरफों नाजल होंगे, ऐसे बंदे ते अल्लाह पाक 15 अजाब नाजल कर
करता है। जेड़ा बंदा नमाज की पाबंदी नहीं करता, हजरात 15 अजाब केड़े? जरा कुरान पाक ते गौर फरमा लो। अल्लाह पाक फरमांदे ने लोगो, कुरान भी ते इयो कह रहा है, ओ दुनिया देहान दे लोगो, अगर कामयाबी चाहते हो तो नमाज के नेड़े आओ, अगर सिलत रसवाई चाहते हो तो नमाज तो दूरी पा लो। हजरात शेख अब्दुल कादर जलानी ने अपनी किताब के अंदर नकल किया है, उन्होंने कहा कि 15 अजाब ने ऐसे बंदे वास्ते, जड़ा बंदा नमाज की पाबंदी नहीं करता, उन्होंने 6 अजाब ऐसे ने जड़े इंसान नू दुनिया ते मिल जाते। उन्होंने 6 दे विचों पहला अजाब केड़ा है? शेख अब्दुल कादर जलानी फरमाते ने पहला अजाब ओए के ऐसे बंदे दी अल्लाह पाक उम्र नू थोड़ा कर देंदे ने, जड़ा बंदा नमाज अदा नहीं करता। अज असियां ने जी पता ही नहीं लगा अटैक होया, बंदा फौत हो गया, पता ही नहीं लगे, अचानक तुरिया जांदा ही डिग के फौत हो गया, पता ही नहीं लगे, दुकान ते बैठा ही फौत हो गया, पता नहीं जांदा जनाब रस्ते दे अंदर जांदा ही डिग पिया ते दुनिया तो चला गया। और वीर कदी सोचे आई अचानक मौतां ते नौजवानां दीआं मौतां अचानक आम ते क्यों मजबूर हो गई? इयो ही वजह के असी बेनमाज बन गए और प्यारे पैगंबर दी हदीसां सच्चों लग गई। हजरात आका फरमांदे ने ऐसा बंदा जेड़ा है, ऐसे बंदे दी उम्र अंदर कमी कर दी जांदी है। और दूसरे नंबर ते फरमाया जेड़ा बंदा नमाज अदा नहीं करता, ऐसे बंदे दे रिज़्क दे विचों अल्लाह जुल जलाल बरकत उठा लैंदा है। अज असियां ने जी घर दे 10 अफराद ने, 10 दे 10 ही कमांदे ने, पूरी फेरनी पैंदी, बरकत फिर नहीं आ रही। ओ वीरे ओ बरकत किंज आए, पूरियां किंज पैण जदो असी सारे दा सारा खानदान ते बेनमाजियां, सारे दे सारे ते नमाजां तो दूरियां पाण वाले आ। और तीजे नंबर ते फरमाया ऐसे बंदे दी रब कोई भी इबादत कबूल नहीं करदा, जड़ा बंदा 5 वक्त दी नमाज नहीं पढ़दा, ऐसे बंदे दी इबादत ही कबूल नहीं। और चौथे नंबर ते फरमाया ऐसा बंदा जड़ा नमाज अदा नहीं करदा, जिन्निया मर्जी रब कोलों दुआवां मंगदा रहे, जिन्निया मर्जी इल्तजावां मंगदा रहे, अल्लाह पाक ऐसे बंदे दी दुआ नू कबूल नहीं करदा। और 5वें नंबर ते फरमाया ना किसे वास्ते मंगे अल्लाह कबूल करदा, ना एदे वास्ते कोई दूजा मंगे अल्लाह पाक कबूल कर देने, ऐसे बंदे दी दवाई कबूल नहीं हुंदी। ए आमीना दे लाल ने फरमाया, और आमीना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने यारो जड़ा बंदा नमाज दी पाबंदी नहीं करदा, अल्लाह पाक ऐसे बंदे नु नेक लोकां दी लिस्ट विचों ही निकाल देंदे ने, अच्छे लोकां दी लिस्ट विचों निकाल देंदे। अच्छे काम 6 अजाब दुनिया ते मिलदे ने, 3 अजाब बंदे नु फौत होण लग्या मिलदे ही, जड़ा बंदा नमाज दी पाबंदी नहीं करदा उन्हां 3 अजाबां पहला अजाब आमीना दे लाल ने फरमाया। आका फरमांदे ने बेनमाज बंदा जदों भी दुनिया तो मरेगा प्यासा होके मरेगा, तरहाया ते प्यासा दुनिया तो जाएगा, इनू 7 दरियावां दा पानी भी पिया दियो एदी प्यास नहीं बुझेगी। दूसरा अजाब बेनमाज बंदे दा दुनिया तो जान लग्या आमीना दे लाल ने फरमाया। आका फरमांदे ने दुनिया जहान दे लोगो, नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया, आका फरमांदे ने जदों बेनमाज दुनिया तो जाएगा, जदों बेनमाज दुनिया तो रुखसत होएगा, एदी जान इंज निकलेगी जिवें एदी जान नू तंगी नाल जिस्म तो निकालिया जांदा है, या एक रेशमी कपड़े नू कंडियां ते सुटिया जाए दोबारा वापस खिंचिया जाए, जिवें रेशमी कपड़े
कपड़ा फट जाता है, साबत वापस नहीं आता। इस तरह ही इस बंदे की जान को निकालिया जाएगा। और तीजे नंबर ते फरमाया बेनमाज जदों भी मरेगा अपने दिल के अंदर रीझां लैके मरेगा, अपने दिल के अंदर तमन्ना ते आरज़ू लैके मरेगा। काश अल्लाह मैनू दो दिन की और जिंदगी दे देंदा, काश मैं नेकियां कर लेंदा, काश मैं नेक बन जांदा, अल्लाह मैनू जिंदगी और दे देंदा। अगे फरमाया तीन अज़ाब अल्लाह पाक ने बेनमाज बंदे दे कबर अंदर रखे हुए ने। उन्हां दे विचों पहला अज़ाब केड़ा? आमीना दे लाल ने फरमाया, आका फरमांदे ने पहला अज़ाब जदों बेनमाज बंदा दुनिया तो जांदा है, जदों बेनमाज बंदा दुनिया तो फौत हो जांदा है, दुनिया छड़ के चला जांदा है। आमीना दे लाल ने फरमाया ऐसे बंदे दी कबर नूं अल्लाह पाक तंग कर दिया कर देने। और मैं ते कदी से अंदर पढ़िया फरमाया पे नमाज बंदे नूं जदों कबर अंदर दाखिल करते हो कबर सत्तर सत्तर कदम हट जांदी है, इधर सत्तर कदम हट गई, सत्तर कदम इधर हट गई, और आके आपस ते अंदर टकरांदी है। ते बे नमाज बंदे दियां इधरलियां पसलियां इधर हो जांदियां ने, इधरलियां पसलियां इधर। अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह सानू इंज दे अज़ाबां तों महफूज फरमाए। ऐ बंदा रोंदा कुरलांदा चीखा मारदा है, अखां चों आंसू बहांदा है, इहदी जान नहीं निकलदी, लेकिन इहनूं मुसलसल अज़ाब हो रिहा हुंदा है। ओए कबर मरोड़े जीवें कोलू मरोड़दा। अल्लाह करे रब कबर दियां आसानियां पैदा फरमाए। कबर मरोड़े जीवें कोलू मरोड़दा, गन्ने दियां हड्डियां जीवें वेलना तरोड़दा, सब कुछ तोड़े पल्ले कुछ नहीं छोड़दा, सानू बचावे अल्लाह साई। आका फरमांदे ने इहदी कबर नू तंग कर दिता जांदा हजरात दूजा अज़ाब। फरमाया इहदी कबर दे अंदर जदों मुनकर ते नकीर होंदे ने, लम्मियां लम्मियां अखां वाले डरौनियां शकलां वाले, पैरां पैरां तक लंबे अवाल हुंदे ने, और बंदे दी तरफ हजरात जोरदार आवाज़ां कसदे। इहनूं इंज लगदा जिवें आसमानी बिजली करदी है भई, इहनूं डरौनियां शकलां लै के दे कोल आउंदे ने। और तीजे नंबर ते फरमाया, बात मुख्तसर करिए, तीजे नंबर ते फरमाया बेनमाज बंदे नूं तीजा अज़ाब कबर अंदर हनेरा कर दिता जांदा है, कबर अंदर नेरा कर दिता जांदा है। बेनमाज बंदे दी कबर अंदर हनेरा ते पहलो ही हुंदा है। इस हनेरे तो मुराद खौफ सदा हनेरा है, इस हनेरे तो मुराद गम सदा हनेरा, डरौना हनेरा। और तीन अज़ाब बंदे नूं कबर चों कढ़न तो बाद हुंदे ने, तीन अज़ाब बेनमाज बंदे नूं माशर दे दिन अंदर हुंदे ने। उहनां दे विचों पहला अज़ाब आमीना दे लाल ने फरमाया, आका फरमांदे ने बेनमाज बंदे नूं क़यामत दा दिन होएगा बेड़ियां पाईयां गईयां होणगियां, उहनां दे हत्थां दे अंदर लक दे अंदर लत्तां दे अंदर लोहे दियां कुंडियां पाईयां होणगियां, इहनां नूं खिच के जहन्नम दे किनारे ते लिजाया जाएगा। और फरिश्ते जोरदार धक्का दे के जहन्नम दे उस कड़े अंदर सुट्टन गए जिथे जहन्नमियां दा लहू ते खून जांदा। और दूजा अज़ाब फरमाया इहनां दा जदों अल्लाह पाक हिसाबो किताब लैणगे, राई राई दा हिसाब, पाई पाई दा हिसाब, निक्की निक्की इहदी गल नूं नोट कीता जाएगा। और तीजे नंबर ते फरमाया ऐसा बंदा बेनमाज बंदा दिन क़यामत दा होएगा ऐसे बंदे दे
ए नामय माल ऐसे बंदे दे खब्बे हाथ दे अंदर पकड़ा के ऐसे बंदे नु जहन्नम नु तोड़िया जाएगा। अल्लाह मेरी तौबा, इस वास्ते खुदारा कामयाबी चाहते हो नमाजी बन जाओ, नमाज की पाबंदी करने वाले बन जाओ। अल्लाह करे असी नमाजी बन जाइए। नमाज पढ़ अज असी आने मौलवी जी जद मरा गे वेखी जाएगी एवं नमाजा नमाजा करी जाते। यार की वेखना चाहना है जदों तेरी जान निकल गई उदो की वेखना चाहना है। आंदा मरांगे वेखिया जाएगा ओ वीरिया जदों तेनू फटे ते लम्मा पा लिया ओ वे दिन वेखना चाहना जदों तेनू फटे ते लम्मा पा लिया गया। आ जाने मौलवी जी मरांगे वेखिया जाएगा ओ मेरे वीर क्या ये वेखना चाहना तेन चुक के कब्रस्तान वल जाया जाए ते तेरी रूह नू तकलीफ पहुंच रही हो। आंदा मरा के वेखिया जाएगा क्या ये वेखना चाहना कब्र अंदर फस गया ते तेरा की बनेगा। ओ ए दुनिया आरजी ए पिछे नमाजा ना गवाईए, दुनिया धोखा ए पिछे रब नू नाराज ना करिए। दुनिया आरजी ए दुनिया का कोई मान नहीं, दुनिया धोखा ए बेवफाई ए दुनिया ठगी है दुनिया आरसी है ए पिछे अपने रब नू नाराज ना करिए। हजरात दो चार जुमले ते फिर बात नू खत्म करिए। अल्लाह करे रब सानू जिंदगी अंदर नमाज पढ़न दी तौफीक अता फरमाए। दुनिया तो मुहब्बत मोड़ के सानू अल्लाह वाल बुलान दी अल्लाह तौफीक अता फरमाए। की मान बेगानी दुनिया दा, की मान बेगानी दुनिया दा, हर कदम संभल के चा सजन। कोई पता है इतों कदम पुटना पता नहीं नसीब होना भी है या नहीं, कोई पता है? मौलाना नवीदुल हसन लखवी साहब रहमतुल्ला अलैह कुरान पाक दी तलावत करके निकले। दुआ करो जिथे लेटने अल्लाह करोड़ों रहमतां दा नुज़ूल फरमाए। कुरान दी तलावत करके निकले ने गड्डी दे अंदर बैठे थे मौत आ गई। ये किसे नु को पता है कि दुनिया जदों मुक जाए जदों सा मुक जान। इस वास्ते अल्लाह पाक नु नाराज ना। गल आखरी दो चार मिनट ली तवज्जो करो, गल किसे कन्नी लाइए। ओ की मान बेगानी दुनिया दा, हर कदम संभल के चा सजना, तेनु तू चासा मत ना आवे, तेनु तू चासा मत ना आवे, ना रब दी याद बुला सजना, ना रब दी याद बुला सजना, तू गाफिल मौत बुला बैठे, तू गाफिल मौत बुला बैठे, दिल दुनिया नाल तुला बैठे, दिल दुनिया नाल तुला बैठे, इस दुनिया न तेरे कम में आवना, इस दुनिया न तेरे कम में आवना, किती दुनिया किदों वफा सजना। की मान बेगानी चीज़े उते, हर कदम संभल के चा सजना, ए जोड़ अमीर गरीबां दे, ए जोड़ अमीर गरीबां दे, मिले कफन विनाल नसीबां दे, मिले कफन विनाल नसीबां दे, जिन्ना कपड़ियां विच तेरा सामुकना, जिन्ना कपड़ियां विच मेरा सामुकना, ओ कपड़े भी लैसन ला सजना। खुदा दी कसम कैंचियां मार मार
मार के कटे जांदे खिच पाड़ दिते जांदे जिन्ना कपड़िया विच मेरा सामुकना ओ कपड़े भी लैसन ला सजना की मान बेगानी चीज उते हर कदम संभल के जा सजना जड़े दुनिया ते खान सदा के ने जड़े दुनिया ते खान सजा के ने उते कुछ भी नाल न जागे में उते कुछ भी नाल न जागे ने उते कुछ भी नाल न जागे ने ये जदू खड़ी आखरिया आईया ने छट वंजना भैन ओ जदू घड़ी आखर आईया ने छट वंजना भैन बाईया ने छट वंजना भैन बाईया ने तू वंजना सफर बगान उते तू वंजना सफर बगान उते ले सफर दा टिकट कटा बंदिया की मान बगानी चीज उते हर कदम संभल के चा सजना अल्लाह करे अल्लाह पाक सानू पांच वक्त दा नवासी बना दे अल्लाह नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए बात खत्म होगी नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया आका फरमाते हैं जड़ा बंदा दो काम कर लेंदा है ना अल्लाह पाक दुनिया ते भी इज्जत दिंदा है आखरत नू भी इज्जत दुनिया ते केड़ा काम नबी पाक फरमाते हैं जड़ा बंदा अल्लाह पाक दी राह दे अंदर सदका खैरात करे और आखरत दे अंदर इज्जत जड़ा बंदा दुनिया दे उत्ते नमाज अदा करता रहे अल्लाह पाक आखरत दे अंदर इज्जत दिंदा है अल्लाह करे रब्बुल आलमीन सानू नमाजी भी बनाए ते सदका खैरात करन वाला भी बना नबी पाक फरमांदे ने जेड़ा बंदा एक खजूर अल्लाह दी राह दे अंदर सदका करे ना एक खजूर ते नबी पाक अलैहिस्सलाम जी मैं शुरू दे अंदर आयत पढ़ी नबी पाक फरमांदे ने एक खजूर इंसान दी वधदी रहंदी है वधदी रहंदी है लिहाजा एक खजूर दा अजर व सवाब अल्लाह पाक वधा वधा के ओहद पहाड़ जिन्ना कर दे इस वास्ते अल्लाह पाक दी राह दे अंदर सदका खैरात जिन्ना भी हो सकदा साडा हक बनदा सी अल्लाह दी राह दे अंदर सदका खैरात दे नबी पाक फरमांदे ने जन्नत दे आठ दरवाजे किन्ने दरवाजे आठ दरवाजे फरमाया उन्हां दे अंदर मैं एक दरवाजे दा नाम ही बाबू सदका रख दिता है फरमाया जेड़ा दुनिया ते कसरत दे नाल अल्लाह पाक दी राह दे अंदर सदका करदा है ना अल्लाह पाक ने फरमाया कयामत दा दिन होएगा सोहणियो दस दिओ इस बाबू सदका दे विच जन्नत के दरवाजे चो आवाजा आ रही होनगियां और सदका करने वाले मैं दरवाजे चो दाखिल होकर रब की जन्नत के अंदर दाखिल इस वास्ते अल्लाह करे रब्बुल आलमीन सानू दोवें ही काम करन दी तौफीक अता फरमाए आमीन व आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।